Hi everyone, good evening. I am Ayushi Rajput. I'm a graduate of National Law University, Patiala. I'm an educator on Unacademy Plus with more than 4 years of teaching experience, and I am here to help you prepare for your CLAT examination. Of course, when you prepare for CLAT, we prepare for ELIT, SLAT, MHCT and all the other law entrance examination, but then the focus is on CLAT. So when I say the focus is on CLAT, what do I mean here? Well, if you're preparing for CLAT, you automatically are ready for other exams as well. All you have to do is just make little changes in your preparation and keep practicing different question types. So for example, you study current affairs or you study legal, but for CLAT you practice different type of questions, and for ELIT you practice different types of questions. So that is one thing. Now, how to get a good score in CLAT? You will get multiple classes on this topic. You know, YouTube is filled with issues like top tips for CLAT and multiple advices, etc. But I'm just going to keep the session very simple. I will just hit on the basic fundamentals that are actually very important. These are the things that are tested, okay? I have tested them during my CLAT preparation. I failed to do a lot of mocks, and that was the reason why I suffered, that my CLAT rank was not very good, because I did not give a lot of mocks. And then since the past 3-4 years when I've been helping students prepare for CLAT, and I can literally see how these strategies are working for them. And if you look at any of the top interviews, these are basically the gist, you know, these five strategies or these five tips are basically the gist of all the topper interviews that you'll find out there. So let's just quickly begin. But before that, let me just remind you, if you're preparing for CLAT 2022 and if you are still unsure about your preparation, I'd suggest you to install the Unacademy learning app and check out the free classes on Unacademy. The moment you feel like, okay, I'm sure about my CLAT preparation, just check out the CLAT consortium website and for syllabus, pattern, question types, etc. And when you feel, okay, yes, you know, I really want to give CLAT. So, I don't want to scare you, but an important point is that September, October, काफ़ी हाई टाइम है क्लैट प्रिपरेशन स्टार्ट करने का. अगर आपने अभी तक नहीं करा, इससे ज़्यादा देर से आप क्लैट प्रिपरेशन स्टार्ट करते हो तो आप जेन्युइनली बहुत लेट हो. स्पेशली अगर आप क्लास 12th के स्टूडेंट हो जिसको क्लैट के साथ 12th भी मैनेज करना है, तो आप ऑनेस्टली बहुत लेट हो जाओगे. सो इट्स जस्ट अ हम्बल रिक्वेस्ट कि आप जहाँ से भी क्लैट प्रिपरेशन स्टार्ट करो, प्लीज़ स्टार्ट इट इन द मंथ ऑफ अक्टूबर एंड दैट ऑल्सो फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर. इससे ज़्यादा लेट करना आई पर्सनली थिंक इज़ नॉट अ गुड आइडिया. Now, if you want to join Unacademy Plus, पर there are unlimited quizzes, live classes, recorded classes. अगर class miss हो गई तो उसकी recording देख सकते हो. Live interactive classes हैं, बहुत ही interactive platform है. At the same time, you have access to a lot of educators who are NLU graduates. जैसे कि मैं NLU से हूँ, उसी तरह से बहुत सारे educators ऐसे हैं, NLU Bangalore, Jodhpur, Bhopal. So top 10 NLUs के educators आपको मिलेंगे with many years of teaching experience. And at the same time, you can give national mocks, sectional test, and as well as analysis of the mocks. So if you plan to join soon, one batch for CLAT 2022 starting on the 4th of October, you can join this batch. Yahan pe aapka A to Z pura syllabus khatam hoga, along with the revision, practice sessions, mocks, and Unacademy ke purane classes bhi dekh sakte ho, aur jo naye batches launch hue hain wo sab aap attend kar sakte ho, aur aap apni marzi se apne educators bhi choose kar sakte ho. But this is the batch which is starting from the 4th of October. NLULIVE is the code that will give you a 10% discount when you buy an Unacademy Plus subscription. So, iske liye aap chaho to 1 year ya aap chaho to 9 month subscription le sakte ho. 12 month subscription wo un logon ke liye advisable hai jo CLAT ke alawa aur bhi koi law entrance exam de rahe hain, jaise ki aapka CLAT hua June mein, July mein hua MHCT ya SLAT baki ke examination. To agar aap ELIT, SLAT, MHCT thode 3-4 एग्जाम्स देने वाले हो, तो आप 12 मंथ सब्सक्रिप्शन लो, क्योंकि एमएचसीटी होते होते ऑलमोस्ट अगस्त सितंबर हो जाता है. एंड अगर आपको सिर्फ क्लैट और एलेट देना है या सिर्फ क्लैट देना है, तो यू कैन गो फॉर अ 9 month सब्सक्रिप्शन ऑल्सो. एंड सिमिलरली अनदर ऑप्शन स्टार्टिंग 2 days आफ्टर दिस बैच इज द बैच स्टार्टिंग ऑन द 6th of October. Same NLU Live is the code that will give you a 10% discount on the subscription. And if you are someone who's preparing for CLAT 2023, you can go for a 2-year subscription with this batch that is starting on the 8th of October. For all of these subscriptions, NLU Live is the code that will give you a 10% discount. For example, 9-month subscription is for 17,000, but when you use the code NLU Live and you apply the code here,
before payment, you'll get a 10% discount. So instead of 17,000, it will be like 14,000-15,000. Okay, आपके पास credits भी होते हैं Unacademy पे, तो आप उन credits को भी use कर सकते हो. तो technically these are like the best subscriptions in the country, which are also quite affordable. Now moving on to the topic that we need to discuss here. What are the 5 tips and strategies that will So what are the 5 tips and strategies that will help you get a good score in your CLAT examination? When I say good score, what's my definition of a good score? Well, my definition of good score is anything above 85 or 90. If your aim is to target the top 500 ranks, you really have to make sure that in the mocks, you know, when you're preparing, like for example, CLAT is in June, then till like maybe February, March or like April, you should be able to get like 95 or 100 plus in your mocks regularly. ओके सो मॉक्स एक अच्छा इंडिकेटर होते हैं हमारे फ्यूचर क्लैट स्कोर का. तो क्लैट से कुछ महीनों पहले तक आपको मॉक में भी काफ़ी हाई स्कोर को टच करना है. तो अगर आप मॉक्स में रेगुलरली 100 के ऊपर ला रहे हो तो आपकी टॉप 500 या इवन 300 के अंदर रैंक आने के काफ़ी अच्छे चांसेस हैं. और अगर हम टॉप 1000 रैंक्स की बात करें तो भी हमें कोशिश करनी है कि हमारा जो क्लैट का स्कोर है वो 90 या 85 के अबव ही हो हर हाल में. आई एम टॉकिंग अबाउट दी ऑल इंडिया जनरल कैटेगरी. ऑफकोर्स मैं आपको एग्जैक्ट स्कोर नहीं बता सकती, एग्जैक्ट कट ऑफ नहीं बता सकती, क्योंकि वो प्रिडिक्ट करना इम्पॉसिबल है. इट डिपेंड्स ऑन मल्टीपल फैक्टर्स, कितने बच्चे एग्जाम दे रहे हैं, एग्जाम लेंथी है, डिफिकल्ट है, ईजी है, और यू नो लाइक देर आर डिफरेंट थिंग्स दैट विल वर्क आउट इन दैट सिनेरियो. बट जनरल आप ऐसे मान के चल सकते हो कि क्लैट के एग्जाम से कुछ महीने पहले तक, एक महीने या दो महीने पहले तक, अगर आपका मॉक स्कोर 90 के ऊपर आने लगा है तो काफ़ी अच्छा चांस है इस बात का कि आप टॉप 1000 के अंदर रैंक ला सकते हो. और अगर 100-110 के ऊपर स्कोर आ रहा है तो आपके टॉप 500 या 300 में रैंक आने के भी बहुत अच्छे चांसेस हैं. इन जनरल हम अगर बात करें 2000 जो ऑल इंडिया जनरल कैटेगरी की रैंक्स हैं, तो अगर 2500 सीट्स हैं उसमें से 1300 सीट्स की अगर हम बात करें तो ऑन एन एवरेज यू शुड बी गेटिंग ए रैंक ऑफ समवेयर अराउंड 2000 टू बी एबल टू गेट इवन द लोएस्ट रैंकिंग एनएलयूज. तो लोएस्ट रैंकिंग एनएलयूज के लिए भी ऑल इंडिया जनरल कैटेगरी में आपको 2000 या 2300 तक रैंक तो हर हाल में चाहिए ही होगा. और तो सीट सिर्फ 1300 है, पर बीच बीच में कुछ बच्चे कॉलेज छोड़ देते हैं तो कम रैंक वाले बच्चों को भी मौका मिल जाता है. तो अदरवाइज 1300 सीट्स के हिसाब से 1300 के अंदर रैंक लाना जरूरी है. बट क्योंकि कुछ बच्चे ज्वाइन नहीं करते तो 1400-1700 या 2000 रैंक तक भी लोअर रैंकिंग एनएलयूज मिल जाते हैं. फॉर द टॉप 10 नेशनल यूनिवर्सिटीज यू शुड ट्राई टू गेट अ रैंक अंडर द टॉप 900 एंड दैट विल ऑलमोस्ट गारंटी यू अ स्पॉट इन द टॉप 10-12 नेशनल यूनिवर्सिटीज. नाउ इन ऑर्डर टू गेट दैट स्कोर व्हाट आर द थिंग्स दैट यू विल हैव टू डू. ऑफकोर्स पढ़ना पड़ेगा, उसका तो कोई सब्सटीट्यूट है नहीं. ये जो टिप्स वाले वीडियोस होते हैं ना, ये वो बच्चे देखते हैं जो पढ़ते नहीं हैं. जो पढ़ रहा होता है ना उसको टिप्स वाले वीडियोस की ज़रूरत नहीं पड़ती. बट मान लो तुम फिर भी यहाँ पर आ गए हो क्लास में, तो पहली तो चीज़ है तुम्हें पढ़ना है. तुम्हें कोई कोर्स ज्वाइन करना है या किसी मेंटर की ज़रूरत है जो तुम्हें हर वक्त गाइडेंस दे, जो ध्यान दे कि कैसे पढ़ाना है और क्या पढ़ रहा है बच्चा. ये सारी चीज़ों के लिए वन फर्स्ट स्टेप इज एक्चुअली स्टार्ट योर प्रिपरेशन. जब तक हम प्रोकेस्टिनेट करेंगे, प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं करेंगे, तब तक कोई मोटिवेशन या स्ट्रैटेजी काम नहीं आने वाली. जब हम पढ़ना स्टार्ट कर देंगे धीरे धीरे स्कोर इंप्रूव होने लगेगा और हम सक्सेस के थोड़े पास पहुंच जाएंगे. तो पहली चीज़ दैट आई वांट टू फोकस ऑन इज कंसिस्टेंसी. सो बेसिकली आपका एक टाइम टेबल है, एक शेड्यूल है जिसको आप रेगुलरली फॉलो कर रहे हो. अगर उस टाइम टेबल में थोड़े बहुत चेंजेस भी करने पड़ रहे हैं आपको, यानी कि रोज़ आप शायद 3 घंटे नहीं पढ़ पा रहे हो या 6 घंटे नहीं पढ़ पा रहे हो, किसी दिन 4 किसी दिन 5, दैट इज़ ऑल्सो फाइन. लेकिन आप रोज़ पढ़ते हो, आप रेगुलरली कुछ सब्जेक्ट्स को कवर करते हो. ज़रूरी नहीं है एक ही दिन में सारे सब्जेक्ट्स कवर हो. कुछ हमने आज कर लिए, कुछ हम कल करेंगे, फिर हम परसों से फिर ये साइकिल रिपीट कर देंगे. बट कर रहे हैं हम टू डू दैट, to follow a timetable, to be specific about your CLAT preparation, to be particular about it, to not have, you know, lazy days. Because October ke baad, if you're having a lot of lazy days, if you're having a lot of days where like you're demotivated and you don't feel like studying, to tum enjoy kar rahe ho ya apni padhai ko skip kar rahe ho. So that will cost you a lot in your actual examination. So please try to be consistent. I understand har roz motivate nahi reh sakte, lekin do the bare minimum every single day. Jis din aap zyada demotivated ho, us din proper break le lo.
2-3 घंटे का अच्छा ब्रेक ले लो, मूवी चले जाओ, दोस्तों के साथ एंजॉय कर लो, डू वट एवर यू फील लाइक डूइंग, बट देन गेट बैक टू स्टडीज एज सून एज पॉसिबल. सो बींग कंसिस्टेंट विथ योर प्रिपरेशन, दैट इज वन थिंग. न्यूज़पेपर तो पढ़ना ही है, सेल्फ स्टडी तो इम्पॉर्टेंट है, और क्लासेस भी अटेंड करनी है. अगर आप क्लास 12th में हो तो आपको क्लासेस के अलावा भी कोशिश करनी है कम से कम 3 घंटे का सेल्फ स्टडी का टाइम निकाल पाओ. इफ़ यू आर अ ड्रॉपर यू हैव टू ट्राई दैट यू गिव एटलीस्ट 5-6 hours टू योर क्लास प्रिपरेशन. अगर आप प्रोडक्टिवली टाइम देते हो, अगर आपने 4 घंटे दिए पर वो 4 घंटे प्रोडक्टिव थे, तो ज़रूरी नहीं है यार कि हम 10 या 12 घंटे पढ़ें. तो यू हैव टू बी वेरी स्मार्ट अबाउट योर प्रेपरेशन ऑल्सो. सेकेंडली कंटिन्यूस गाइडेंस एंड मेंटरशिप. नाउ व्हाट हैपेंस, आप ना लाइफ में पहली बार क्लैट के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, इवन तो अगर आप ड्रॉपर हो तो आपको कितना एक्सपीरियंस है, सिर्फ 6 महीने या 1 साल का. बट जो टीचर्स हैं उनको 5, 6, 10, 12 साल का क्लैट का एक्सपीरियंस है. क्लैट का नया पैटर्न 2 साल पहले चेंज हुआ है, बट बहुत बड़ा चेंज नहीं आया है प्रिपरेशन कराने के तरीके में. अगर आपको ऐसे एजुकेटर्स मिलते हैं जो आपको कंसेप्ट समझाने पर फोकस कर रहे हैं, ठीक है, जो आपकी अंडरस्टैंडिंग लेवल पे स्ट्रेस कर रहे हैं ना कि रट्टाफिकेशन पे, तो वो एजुकेटर्स जो आपको गाइडेंस देंगे वो एक्चुअली बहुत यूजफुल होगा. लाइक दिस इज वन थिंग दैट आई कीप टेलिंग माय अनअकैडमी प्लस स्टूडेंट्स. वो सारे स्टूडेंट्स जो मेरे साथ अनअकैडमी प्लस पे पढ़ते हैं, मैं उनको रेगुलरली बोलती हूँ कि तुम मुझे मैसेज करा करो, मुझसे बात करा करो, क्लास में मुझसे इशूज डिस्कस करा करो. अनअकैडमी की क्लासेस में एजुकेटर से बात करने का भी ऑप्शन होता है, ठीक है, तो यू कैन लाइक हैव अ वॉइस कॉल, प्रॉपर लाइव कॉल विथ योर एजुकेटर ड्यूरिंग द क्लास. तो यूज दोज फीचर्स. बहुत सारे बच्चे हैं तो शायद मैं हर एक को चेक ना कर पाऊँ, बट आप खुद मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो कि मैम हमने इतने दिनों में ये पढ़ लिया, अब हम ये पढ़ने वाले हैं, हमारी प्रिपरेशन ठीक चल रही है, मैम हमारा करंट मॉक स्कोर ऐसा चल रहा है, इतने दिनों में इतना इम्प्रूवमेंट हुआ है. तो जो भी कुछ इश्यूज हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, वो भी डिस्कस करो, गाइडेंस लेते रहो बुक्स के बारे में, स्ट्रैटजी के बारे में, टाइम टेबल के बारे में, कोई ट्रिकी क्वेश्चन हैं तो उनको कैसे सॉल्व करना है, डाउट्स क्लैरिफाई करो, एंड क्लासेस रेगुलरली अटेंड करो. प्लस एजुकेटर्स या टीचर्स या वो लोग जो क्लैट निकाल चुके हैं, आपको जो भी गाइडेंस और टिप्स दे रहे हैं उनको फॉलो करने की कोशिश करो. एंड सेकेंडली, ये जो गाइडेंस और मेंटरशिप है, इसके साथ साथ अकाउंटेबिलिटी इंपॉर्टेंट है. वो अकाउंटेबिलिटी कैसे आएगी, उसके कई सारे तरीके हैं. अगर आप खुद के लिए अकाउंटेबल हो, दैट वुड बी द बेस्ट थिंग, कि मुझे अपने लिए, अपनी सक्सेस के लिए और अपनी हैप्पीनेस के लिए क्लैट निकालना है, तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि बार बार आके मम्मी देखें कि बेटा पढ़ रहे होगी नहीं, बेटा फोन साइड में रख दो. दैट इज नॉट इंपॉर्टेंट कि हम पूरी अकाउंटेबिलिटी मम्मी पापा पे डाल दें. हमें खुद अकाउंटेबल बनना पड़ेगा कि हम अपना कितना टाइम डिस्ट्रैक्शंस में लगा रहे हैं और कितना टाइम एक्चुअली पढ़ाई में लगा रहे हैं. और इस चीज़ की भी अकाउंटेबिलिटी रखनी पड़ेगी कि आज मैंने जो टारगेट सेट करा था उसको मैं पूरा कर पाया हूँ या नहीं कर पाया हूँ. और अगर आप अपने टारगेट्स पूरे नहीं कर पा रहे हो तो दो चीज़ें हैं, या तो आप अनरियलिस्टिक टारगेट्स रख रहे हो, छोटे छोटे टारगेट्स से स्टार्ट करो, धीरे धीरे उनको बढ़ाते जाना, या फिर आप अपनी पढ़ाई के टाइम पर डिस्ट्रैक्टेड रहते हो. तो एक अकाउंटेबिलिटी डिसाइड करो. और अगर तुम खुद अकाउंटेबल नहीं हो सकते तो फिर हाँ, अपने घर वालों की हेल्प लो कि मम्मी जब मैं पढ़ूँ तो मुझसे पूछ लिया करो कि मैंने कितना पढ़ा, आज कितनी देर तक पढ़ा, कितने टॉपिक खत्म करे, मेरा फोन छुड़ा के आप रख लिया करो जब मैं पढ़ाई करूँ उस वक्त पे. तो यू हैव टू बी अकाउंटेबल इन दैट सेंस. तो अगर यहाँ पे हमने गलतियाँ करी ना, कि हम पढ़ तो बहुत रहे हैं पर हमारे पास सही गाइडेंस और मेंटरशिप नहीं है, तो हमें नहीं पता एग्जाम क्रैक करने के लिए एक्चुअली कैसे क्वेश्चंस पे फोकस करना चाहिए और क्या करना चाहिए. अगर हम अकाउंटेबल नहीं है तो हम पढ़ते रहेंगे बट उसका कोई रिकॉर्ड ही नहीं है, कोई हिसाब ही नहीं है कि हम अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा. और अगर हम कंसिस्टेंट नहीं रहेंगे तो हमें ऐसा लगेगा कि कुछ दिन अच्छी पढ़ाई हो रही है, कुछ दिन नहीं हो रही है. ये तीनों ही चीज़ें अगर नहीं मिलती हैं हमारी लाइफ में, लैक ऑफ कंसिस्टेंसी, लैक ऑफ गुड गाइडेंस फ्रॉम मेंटर्स एंड लैक ऑफ अकाउंटेबिलिटी, तो हमारी काफ़ी पढ़ाई वेस्ट हो जाती है, हमारा टाइम वेस्ट हो जाता है, कई महीने निकल जाते हैं और हमारे स्कोर में कोई इंप्रूवमेंट नहीं होता. तो दैट इज़ नंबर वन. Two, if you are somebody who's in class 12th, balancing your class 12th preparation is also equally important. हम नहीं चाहते कि बच्चा क्लास में अच्छी रैंक लाए और 12th में फेल हो जाए, तो उसका कोई पॉइंट नहीं है, यू विल नॉट गेट एडमिशन एनीवेयर. सेकेंडली, 12th में क्लैट के हिसाब से तो 45% मिनिमम क्राइटेरिया है, लेकिन मैं पर्सनली आपको सजेस्ट करूंगी कि ट्राई टू गेट एटलीस्ट 60-70%. 60-70% लाना मुश्किल नहीं होता, 90% लाना शायद मुश्किल हो सकता है, बट 60-70% लाना मुश्किल नहीं है. थर्डली, आपकी प्रायोरिटीज सेट करो कि आप दो चीज़ें एक साथ नहीं कर सकते, कि 12th में आपको 99% भी चाहिए और क्लैट में AIR 1 भी चाहिए.
थोड़ा सा आपको प्रायोरिटी सेट करनी पड़ेंगी कि 12th में मुझे 80% आएगा तो चलेगा, पर क्लैट में मुझे AIR 1 या 10 चाहिए, टॉप 10 में रैंक चाहिए ही चाहिए. तो मैं क्लैट में बहुत ज़्यादा मेहनत करूँगा और 12th में थोड़ी सी कम करूँगा. मैं ये सजेस्ट नहीं कर रही आपको कि 12th इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं ये बोल रही हूँ कि प्रायोरिटीज़ अच्छे से सेट करना और अपने पेरेंट्स से डिस्कस करके प्रायोरिटीज सेट करना. बट आई विल स्टिल सजेस्ट यू कि क्लैट में वैसे तो 45% मिनिमम रिक्वायरमेंट है क्लास 12th के परसेंटेज की एडमिशन लेने के लिए NLUs में और क्लैट के लिए क्वालिफाई करने के लिए, सॉरी क्लैट के लिए एलिजिबल होने के लिए. बट स्टिल आई विल सजेस्ट यू कोशिश करो कि तुम एटलीस्ट 60-70% बनाओ. दैट इज़ अ डिसेंट रिस्पेक्टेबल स्कोर. फ्यूचर में जब भी हम जॉब्स के लिए जाते हैं, IAS का एग्जाम देते हैं, कुछ और करना चाहते हैं लाइफ में, तो एक डिसेंट 12th का परसेंटेज हमारी हेल्प करता है डेफिनेटली. थर्ड, जब पढ़ाई हो जाती है तो एक चीज़ होती है कि बच्चों को लगता है हम और पढ़ लें और पढ़ लें और पढ़ लें, क्योंकि क्लैट का सिलेबस टेक्निकली देखा जाए तो अनलिमिटेड है, या एलिट स्लैट किसी भी लॉन्ड्रेंस एग्जाम का सिलेबस ऐसा है कि हमें नहीं पता कब खत्म होगा, कितने डीप में पढ़ना है टॉपिक को, कितना नहीं पढ़ना. उसको समझने के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स का एनालिसिस करो. क्लैट 2020 क्लैट 2021 पेपर को इंग्लिश, लीगल, लॉजिक, करंट अफेयर्स, मैथ्स सारे सेक्शंस में अच्छे से एनालाइज करो. उनको पढ़ के समझो कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए थे, किस टॉपिक में कितना डीप गए थे, कहाँ पे कोई बहुत इजी क्वेश्चन पूछा था, कहाँ पे बहुत डीप मीनिंग या ट्विस्टेड क्वेश्चन पूछा था. करंट अफेयर्स में किस तरह के क्वेश्चन आए थे, स्पोर्ट्स से कितने क्वेश्चन थे, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से कितने क्वेश्चन थे. ये चीज़ों का एनालिसिस थोड़ी सी हेल्प करता है कि हमें कैसे पढ़ना है. तो जब हम पढ़ लेते हैं उसके बाद ज़रूरी नहीं है कि हम और पढ़ते रहें. इम्पॉर्टेंट ये है कि जो ऑलरेडी पढ़ा है उसका रिविजन करें. तो ऐसा होगा कि हम आगे नया पढ़ते जा रहे हो और पीछे का पूरा भूलते जा रहे हैं. ये करंट अफेयर्स में बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी कुछ लोगों के साथ कि रोज नए नए करंट अफेयर्स याद कर रहे हैं बट पुराना कुछ याद नहीं है. सो प्लीज़ कीप रिवाइजिंग. ज़रूरी नहीं है कि हम सारा रिविजन क्लैट से एक महीने पहले के लिए ही छोड़ें. अभी भी बीच बीच में थोड़ा थोड़ा रिविजन करते रहा करो. साथ ही साथ प्रैक्टिस करो, मॉक्स देना स्टार्ट कर दो प्लीज़ डेफिनेटली. अगर आपको क्लैट का प्रिपरेशन स्टार्ट करे हुए एक महीना हो चुका है तो जिस भी बच्चे को एक महीना हो चुका है क्लैट प्रिपरेशन स्टार्ट करे. आपने सितंबर में स्टार्ट करा, जुलाई अगस्त जब भी स्टार्ट करा, इफ़ इट्स ऑलरेडी बीन अ मंथ सिंस यू स्टार्टेड योर क्लैट प्रिपरेशन, आई थिंक आपको थोड़ा बहुत आइडिया होगा कि हर एक सेक्शन में कैसे क्वेश्चन आते हैं, उनको कैसे सॉल्व करते हैं. तो ऑल्दो आपका पूरा सिलेबस खत्म नहीं हुआ है पर फिर भी आप क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर सकते हो और धीरे धीरे सेक्शनल टेस्ट देने के बाद फुल लेंथ मॉक टेस्ट स्टार्ट कर दो. उससे आपको ये फायदा होगा, चाहे अभी आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ, आप बोलोगे मैम हमें तो कुछ आती नहीं, हमारा स्कोर खराब आएगा. कोई बात नहीं बेटा, स्कोर खराब आने दो, पर टाइम मैनेजमेंट कैसे करना है, प्रैक्टिस हो जाएगी, कितना नॉलेज है उसको तुम टेस्ट कर लोगी, कितने इंप्रूवमेंट की जरूरत है ये पता चल जाएगा. एंड ओवरऑल आपको पता चलेगा कि मॉक्स देने से मल्टीपल फायदे होते हैं. वो क्या क्या फायदे होते हैं, विल कम टू दैट अभी. एंड थर्ड इज सेल्फ स्टडी. बहुत से लोगों को ऐसा लगता है कि न्यूज़पेपर हम खुद नहीं पढ़ेंगे, न्यूज़पेपर एनालिसिस का वीडियो देख लेंगे, लीगल हम खुद नहीं पढ़ेंगे बस क्लासेस अटेंड कर लेंगे, मैथ्स हम खुद नहीं प्रैक्टिस करेंगे बस क्लासेस अटेंड कर लेंगे. बेटा क्लासेस अकेली कोई भी कोचिंग ज्वाइन कर लो दुनिया की किसी भी एग्जाम के लिए, सिर्फ दूसरे से सुनना बहुत इंपॉर्टेंट है, आई नो दैट, पर सिर्फ उतना काफ़ी नहीं है. अगर आप सेल्फ स्टडी के इंपॉर्टेंस को नहीं समझ पा रहे हो तो वो आपको क्लैट में जब खराब स्कोर आएगा ना तब पता चलेगा. तो इसलिए आई एम गिविंग यू अ वार्निंग, प्लीज़ अगर आप क्लास 12th में हो, आपके पास बिल्कुल टाइम नहीं आई अंडरस्टैंड, तो भी 2 या 3 घंटे रेगुलरली निकालने की कोशिश करो. इधर उधर से थोड़ा थोड़ा टाइम कम करो ताकि हम 2-3 घंटे का सेल्फ स्टडी कर सकें. तो सेल्फ स्टडी इज़ एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट फॉर योर क्लैट सिलेक्शन. नेक्स्ट, फोकसिंग ऑन ऑल द सब्जेक्ट्स इक्वली. तो क्या होता है ना कि तुम लोगों ने ना ऐसे सोचा है कि हमें तो करंट अफेयर्स पढ़ना है, बड़ा इंटरेस्टिंग लगता है बच्चों को करंट अफेयर्स, तो रोज़ रोज़ इतना सारा नया कुछ होता भी है उसमें, रोज़ न्यूज़पेपर पढ़ना, रोज़ नोट्स बनाना, क्लासेस अटेंड करना और सारी चीज़ों को याद करना. सेकेंड, फिर बच्चों का फेवरेट होता है लीगल, कि हम तो लीगल पढ़ेंगे, हमें लॉयर बनना है ना तो हम लॉ पढ़ेंगे, बस करंट अफेयर्स और लीगल यहीं अटके रह जाते हैं ज़्यादातर लोग. ये नहीं समझ पाते कि लॉजिक का भी तो कितना हाई वेटेज है, इंग्लिश का भी तो कितना हाई वेटेज है. अगर टॉप रैंक्स चाहिए टॉप 100 या 300 में तो बिना मैथ्स के वो रैंक्स नहीं लाई जा सकती, क्योंकि एक एक मार्क मैटर करता है टॉप रैंक्स के लिए. तो जब आप सारे सब्जेक्ट्स पढ़ोगे तभी आप क्लैट क्लियर करोगे. 2 सब्जेक्ट पढ़ने से क्लैट, एलिट या कोई भी एंट्रेंस एग्जाम क्लियर नहीं होगा. तो प्लीज़ डिवाइड योर अटेंशन एंड योर फोकस इक्वली ऑन ऑल द सब्जेक्ट्स, और अभी जो आपकी वीकनेसेस हैं उन पर भी काम करो, क्योंकि अभी मौका है, समय है.
हम ये नहीं बोल सकते कि मम्मी मेरी मैथ्स वीक थी तो इसलिए मेरा क्लैट में सिलेक्शन नहीं हुआ. तो बेटा अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई, ठीक है, अभी 8 महीने हैं. 8 महीने में क्या तुम मैथ्स को इतना भी इम्प्रूव नहीं कर सकते कि कम से कम 5-6 क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर लो और 4-5 का स्कोर कर लो तुम? तो मैथ्स में 0 स्कोर करने से तो बेटर है ना हमने मैथ्स में 5 स्कोर करा. 15 out of 15 स्कोर नहीं कर सकते, 10 out of 10 स्कोर नहीं कर सकते, कोई बात नहीं, 5 तो स्कोर कर सकते हो, थोड़े से ईजी वाले टॉपिक्स तो पढ़ सकते हो. सिमिलरली जिनकी इंग्लिश वीक है, भाई 8-9 महीने हैं, हम थोड़ा सा इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हैं, रीडिंग स्पीड पे काम कर सकते हैं. रीडिंग स्पीड बहुत इंपॉर्टेंट है एवरीवन, अपनी रीडिंग करनी है हमें, रीडिंग कॉम्प्रहेंशन के साथ करनी है, यानी समझ समझ के करना है, वो बहुत ज़रूरी है. बट एट द सेम टाइम रीडिंग स्पीड भी इंपॉर्टेंट है. तो ये सारी चीज़ों के लिए पढ़ना पड़ेगा, जैसे न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, एडिटोरियल पढ़ रहे हैं, आर्टिकल्स पढ़ रहे हैं, मैगजीन्स पढ़ रहे हैं, लाइव लॉ, लीगली इंडिया, बार एंड बेंच, लॉ से रिलेटेड वेबसाइट्स और ब्लॉग्स को पढ़ रहे हैं. तो यू हैव टू रीड अ लॉट, एंड व्हेन यू आर रीडिंग कभी कभी टाइमर लगा के पढ़ो, तो देखो कि यार इसको पढ़ने में मुझे कितना टाइम लगा. तो ऑन एन एवरेज कोशिश करो कि हम धीरे धीरे अपना टाइम कम करें. अगर न्यूज़पेपर का जो एडिटोरियल आता है टॉप लेफ्ट कॉर्नर में, द शॉर्ट वन, जो एडिटोरियल टीम खुद लिखती है, वो पढ़ने में आपको 6 मिनट लग रहे हैं, तो वो ज़्यादा टाइम है. तो फिर आप 6 मिनट का टाइमर लगाओ, देखो कि हाँ ठीक है मुझे ऑलमोस्ट 6 मिनट लगते हैं, अब आप टाइमर को 5 मिनट 30 सेकेंड्स कर दो. एक हफ्ते तक जल्दी जल्दी पढ़ने की कोशिश करो, उसको अचीव करो. फिर 5 मिनट कर दो आफ्टर 1 वीक. व्हेन यू अचीव 5 मिनट, उसको 4 मिनट 30 सेकेंड्स कर दो. व्हेन यू अचीव दैट, उसको 4 मिनट कर दो. ऐसी कोशिश करो कि 2 मिनट 2 मिनट 30 सेकेंड, 3 मिनट या 3 मिनट 30 सेकेंड, ये इस टाइम में फ्रॉम 2 मिनट 30 सेकेंड to 3 मिनट 30 सेकेंड में आप अच्छे से एडिटोरियल को पढ़ पा रहे हो. बट पढ़ने का मतलब ये नहीं है कि हम बस शताब्दी की तरह आगे बढ़े जा रहे हैं, हमें समझना भी है. तो बैलेंस बनाना है रीडिंग स्पीड वर्सेज एक्चुअली अंडरस्टैंडिंग इट, ठीक है? तो समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन स्पीड भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्लैट का पेपर लेंथी आता है. सो फोर्थ इज फोकसिंग ऑन ऑल द सब्जेक्ट्स, इंग्लिश इंप्रूवमेंट, रीडिंग स्पीड, रीडिंग की प्रैक्टिस, लीगल की प्रैक्टिस, करंट अफेयर्स, अगर ये लिट दे रहे हो तो GKB, क्लैट दे रहे हो तो करंट अफेयर्स में जो ज्यादा हाईलाइटेड टॉपिक है उनसे रिलेटेड थोड़ा सा स्टैटिक, यू नो, लॉजिक के क्वेश्चंस बहुत सारे प्रैक्टिस करना, एंड साथ ही साथ मैथ्स, तो सब कुछ फोकस करना है आपको. एंड फिफ्थ इज द इम्पॉर्टेंस ऑफ मॉक एंड मॉक एनालिसिस. सो ऑफकोर्स तुम्हें पता है मॉक और मॉक एनालिसिस इंपॉर्टेंट है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है. बट बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होता कि मॉक एनालिसिस है क्या, करना क्या है. आई विल ट्राई टू टेक अनदर क्लास ऑन दैट टॉपिक, बट मैं अभी आपको थोड़ा सा शॉर्ट में बताती हूँ अबाउट मॉक एनालिसिस. बिफोर दैट, जस्ट अ जेंटल रिमाइंडर दैट देर आर लॉट ऑफ लाइव क्विजेज एंड फ्री क्विजेज ऑन अन अकेडमी. उन सारे क्विजेज को आप ट्राई कर सकते हो. यूलैट वीकली टेस्ट, बहुत सारे टेस्ट होते हैं. इसके लिए कुछ नहीं करना, बस आपको अन अकेडमी का ऐप इंस्टॉल करना है और NLU लाइव कोड यूज करके रजिस्टर करना है. ये सब फ्री है, तो कोड जब यूज करोगे तो आपको ये सारी चीजें अनलॉक हो जाएंगी, आपको पे कुछ भी नहीं करना पड़ेगा. एंड ये वीडियो आप जिस चैनल पे देख रहे हो, विच इज अन अकेडमी क्लैट, सो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब द चैनल. लाइक एंड शेयर द वीडियो एंड सब्सक्राइब द चैनल. सो इस चैनल पे यू विल गेट अ लॉट ऑफ इन्फॉर्मेटिव कॉन्टेंट रिगार्डिंग योर क्लैट प्रिपरेशन. नाउ कमिंग बैक टू द मॉक एनालिसिस पार्ट, व्हाट द बिगिनर्स कैन डू, मॉक दो, उसके बाद देखो कौन से सेक्शन में हमारा स्कोर कम है, कहाँ हमने ज़्यादा टाइम लगाया फिर भी कम स्कोर है, कहाँ हमने मॉडरेट टाइम लगाया और स्कोर भी हमारा अच्छा है. तो टाइम वर्सेज एक्यूरेसी को एनालाइज करो. सेकेंडली, कौन से एरियाज वीक हैं, कौन से एरियाज स्ट्रांग हैं, इससे आपको प्रिपरेशन में हेल्प मिलेगी. पढ़ते वक्त पता रहेगा कि कहाँ ज़्यादा पढ़ाई करने की ज़रूरत है, कहाँ थोड़ा कम पढ़ के भी काम चल जाएगा, तो हमें अपनी वीकनेसेस और स्ट्रेंथ पर काम करना है. थर्डली, हमें हमारे मॉक्स में ना कुछ कॉमन पैटर्न्स दिखते हैं कि आपने एक क्वेश्चन गलत करा. ऑफकोर्स आप आंसर कीजिए, उन क्वेश्चंस को मैच करना, उन क्वेश्चंस को सुधारना ताकि फ्यूचर में ये गलती ना करो, आप कुछ नया सीखो. बट एक कॉमन पैटर्न होता है हमारी गलतियों में, या तो हम क्वेश्चन जल्दी पढ़ लेते हैं, हम अच्छे से कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते पैसेज पढ़ते वक्त, हम कन्फ्यूज हो जाते हैं एग्जाम में, हम कॉन्फिडेंट नहीं होते, तो सही आंसर चूज करने से पहले बहुत देर तक सोचते रहते हैं, ऐसे हमारा टाइम वेस्ट हो जाता है, तो अल्टीमेटली पेपर छूट जाता है. तो ऐसे कुछ पैटर्न होते हैं जो हम गलतियां लगातार करते हैं, उन पैटर्न्स को नोट करो, 4-5 गलतियां ढूंढो हर मॉक में से, और कोशिश करो कि इन गलतियों को मैं अगले मॉक में सुधारूंगा. तो इस मॉक में अगर मेरी रीडिंग स्पीड स्लो थी तो मैं कोशिश करूंगी अगले मॉक में जल्दी पढ़ने की. इस मॉक में अगर मैंने अच्छे से पैसेजेस नहीं पढ़े, नेक्स्ट मॉक में आई विल ट्राई टू कॉन्सेंट्रेट बेटर. एंड साथ ही साथ हमें मॉक में अपनी स्ट्रैटेजी के साथ एक्सपेरिमेंट भी करना है. व्हाट डज दिस मीन,
कि आप लोग पूछते हो ना मैम पहले कौन सा क्वेश्चन सेक्शन अटेम्प्ट करें. बेटा मैं नहीं बताऊंगी, टॉपर इंटरव्यू देख के उसको कॉपी करने से कुछ नहीं होगा, खुद एक्सपेरिमेंट करो मॉक्स के साथ. कभी लीगल से क्वेश्चन स्टार्ट सेक्शन मॉक स्टार्ट करो, फिर देखो कि मेरा कैसा स्कोर आया जब मैं लीगल से स्टार्ट करता हूँ, मुझे मॉक देना इजी लगता है या डिफिकल्ट लगता है, मैं टाइम मैनेज कर पाता हूँ या नहीं कर पाता. कभी मैथ से देना स्टार्ट करो, कभी करंट अफेयर्स से स्टार्ट करो, फिर वो चीज़ें भी देखो कि अगर मैं तुक्का मारूंगा तो मेरे कितने आंसर सही हो रहे हैं. अगर मेरे पास सिर्फ 2 मिनट बचे हैं एग्जाम खत्म होने में और 10 क्वेश्चन बचे हैं तो अब मैं क्या करूँ, तुक्का मार के आंसर दूँ एकदम ब्लाइंड गैसिंग, या थोड़ा थोड़ा पढ़ के थोड़ी सी लॉजिक के साथ गैसिंग करूं, या मैं उनको अनअटेम्प्टेड छोड़ दूं. तो ये बहुत सारी तरह के आपको एक्सपेरिमेंट करने पड़ेंगे. वो एक्सपेरिमेंट आपकी परफेक्ट स्ट्रेटजी बताएंगे जो कि क्लैट के दिन बहुत काम आने वाली है. तो क्लैट के पेपर तक यू नो फाइनल डी डे आते आते पढ़ाई जितनी मैटर करती है उतनी ही हमारी स्ट्रेटजी भी मैटर करती है. सो दीज आर द 5 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टिप्स दैट विल हेल्प यू गेट अ गुड स्कोर इन योर क्लैट एग्जामिनेशन. अगेन NNU Live इज द 10% डिस्काउंट कोड. एंड 2023 का बैच 8 अक्टूबर को स्टार्ट हो रहा है. 2022 के 2 नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, 6 अक्टूबर एंड 4 अक्टूबर. दोनों ही बैचेस के लिए आप NNU Live कोड के साथ सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, विच विल ऑल्सो गिव यू अ 10% डिस्काउंट. एंड ये सारी चीज़ें अनअकैडमी की ऐप पर है, सो यू कैन इंस्टॉल दी अनअकैडमी लर्निंग ऐप. एंड सिमिलरली अनअकैडमी पर बहुत सारी डेमो और फ्री क्लासेस भी होती हैं. तो इफ बिफोर टेकिंग द सब्सक्रिप्शन यू वॉन्ट टू टेक अ फ्री क्लास, यू कैन वेरी इजिली गो एंड चेक आउट द ऐप. देर आर डेली अ लॉट ऑफ फ्री क्लासेज ऑन अनअकैडमी. सो दैट विल बी द एंड ऑफ द सेशन एवरी वन. बाय, माई नेम इज आयुषी एंड आई विल सी यू इन द नेक्स्ट सेशन.